एक दिन एक बंदर जंगल में मस्ती करते करते घूम रहा था। तभी उसकी नजर एक शिवजी की मूर्ति पर पड़ी जो जमीन पर पड़ी थी। बंदर बड़ा भावुक हो गया। उसने बड़े श्रद्धा भाव से मूर्ति को उठाया और एक ऊंचे पत्थर पर रख दिया। फिर वह पास की नदी से जल लाया और मूर्ति पर चढ़ाया। लेकिन जैसे ही उसने जल चढ़ाया, बादल घिर आए और जोहरों की बारिश शुरू हो गई। बंदर हैरान, उसने ऊपर देखा और कहा, हे शिव शंकर, मैंने तो भक्ति की थी, फिर ये बारिश क्यों? और तभी आसमान से आवाज आई, क्योंकि अभी तक इन लोगों ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।